गिलोय आयुर्वेद की अमृत बेल। इसे अमृता भी कहा जाता है क्योंकि ये रोग प्रतिरोधक शक्ति को इतना बढ़ा देती है कि शरीर को बीमारियों से बचाती है। बुखार हो, डायबिटीज हो या फिर स्किन प्रॉब्लम, गिलोय हर जगह असरदार है। खून को शुद्ध करने से लेकर जोड़ों के दर्द को कम करने तक इसके फायदे अनगिनत हैं। आयुर्वेद में कहा गया है, गिलोय रोज पीजिए, रोगों से दूरी बनाइए। सच में यह है सेहत का खजाना।